नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे शिकायती पत्र। दोस्तों, ये मध्य प्रदेश की बोर्ड परीक्षाओं में व सीबीएसई परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आपको उल्टे हाथ की तरफ से इसकी शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले आता है प्रति। क्या आता है दोस्तों? प्रति। प्रति के बाद यहाँ पर लगता है अल्प विराम का चिन्ह, और अल्प विराम के चिन्ह से अर्थात ता तराजू के नीचे से आपको लिखना है श्रीमान जिलाधीश महोदय। दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब आप पत्र लिखते हैं या फिर कोई प्रार्थना पत्र लिखते हैं, इसमें आपको बिल्कुल भी इंग्लिश के शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। आपके विद्यालय का नाम अगर स्कूल है तो वो एक अलग बात है, परंतु जानबूझ के आपको इंग्लिश का प्रयोग नहीं करना है। तो कुछ बच्चे लिखे आते हैं श्रीमान कलेक्टर महोदय, तो कलेक्टर नहीं है, श्रीमान जिलाधीश महोदय। इसके नीचे आता है दोस्तों जिला राजगढ़ मध्य प्रदेश, और इसके बाद आता है दोस्तों पूर्ण विराम का चिन्ह। दोस्तों, जो शिकायती पत्र होते हैं, इस यहाँ पर 2 लाइन आती है दोस्तों, बस कितनी आती है? श्रीमान जिलाधीश महोदय अल्प विराम जिला राजगढ़ मध्य प्रदेश। बच्चे क्या करते हैं, इसमें भी अपने विद्यालय का नाम लिखकर आ जाते हैं। और कलेक्टर जो होते हैं, जो तो दोस्तों जिलाधीश महोदय होते हैं, वो आपके नगर में नहीं बैठते हैं। कहाँ बैठते हैं? वो जिले में। तो यहाँ पर जिले का नाम ही आएगा। विषय आपके प्रश्न पत्र में ही आपके पास आएगा। परीक्षा अवधि काल में ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर रोक लगाने हेतु प्रार्थना पत्र। अब दोस्तों, यहाँ पर बच्चे क्या लिखे जाते हैं? लाउड स्पीकर पर रोक लगाने हेतु। तो लाउड स्पीकर आपको नहीं लिखना है, आपको लिखना है ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर रोक लगाने हेतु प्रार्थना पत्र। फिर प्रति की सीध में ही आएगा दोस्तों महोदय। आपको इनके नीचे अंडरलाइन नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि ये तो वैसे ही दिख रहे हैं, चमक रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर जगह छोड़ रखी है, इसलिए चमक रहे हैं ये। तो जहाँ पर आपका या यज्ञ का है, जहाँ पर आपका ये अल्पविराम लगा हुआ है, यहाँ से आएगा उपर्युक्त विषय में विनम्र निवेदन है कि हमारी वार्षिक परीक्षाओं का समय निकट है, परंतु इन दिनों नगर में हर कहीं पर ध्वनि विस्तारक यंत्रों का उपयोग हो रहा है। हम परीक्षा की तैयारी के लिए देर रात तक पढ़ते रहते हैं, परंतु हमारे मोहल्ले में देर रात तक जगह जगह ध्वनि विस्तारक यंत्र बजते रहते हैं, जिसके कारण हम एकाग्रचित्त होकर अध्ययन नहीं कर पा रहे हैं। अब दोस्तों, यहाँ पर पूर्ण विराम, अर्थात आपकी एक बात पूर्ण हो चुकी है। अब यहाँ पर याचना करेंगे हम, पैराग्राफ चेंज होगा। अतः श्रीमान से निवेदन है, परीक्षा अवधि काल में आप नगर में ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर रोक लगाने की कृपा करें। यह हमारी याचना हो गई दोस्तों। अब पैराग्राफ चेंज होगा और बीच में लिखा जाएगा हम आपके आभारी रहेंगे, लेकिन कुछ बच्चे आभार प्रकट करना भूल ही जाते हैं। फिर दोस्तों उल्टे हाथ की सीध में आएगा धन्यवाद। धन्यवाद के बाद विस्मयादि बोधक का चिन्ह होता है, एक डंडा, उसके नीचे बिंदी। फिर दोस्तों दिनांक लिखेंगे। दिनांक की सीध में ही दिनांक आएगी, लेकिन कुछ बच्चे नीचे लिख देते हैं। तो दिनांक की सीध में क्या आएगी दोस्तों? हिंदी में ही आपको दिनांक लिखना है 1/9/2019। इस दिनांक के नीचे अब सीधे हाथ की तरफ आपको आना है दोस्तों। तो सीधे हाथ की तरफ आपको क्या लिखना है? भवदीय। इसमें आपका आज्ञाकारी शिष्य नहीं आता है दोस्तों। आप ध्यान से सुनना, अगर आप इसी प्रकार लिखकर आते हैं तो कोई भी आपके नंबर नहीं काटेगा। 5 में से 5 नंबर आपको प्राप्त हो जाएंगे। इसमें क्या लिखोगे दोस्तों? भवदीय, या फिर प्रार्थी भी लिख सकते हो। अगर आपको भवदीय कठिन लगता है तो प्रार्थी लिख दीजिए। इसके नीचे आता है दोस्तों समस्त छात्र गण। इसमें आपका आज्ञाकारी शिष्य कक्षा वक्षा नहीं आती है दोस्तों, इसमें आता है समस्त छात्र गण। धन्यवाद दोस्तों।